हेलो दोस्तों, आदाब, नमस्कार। स्वागत है आपके हमारे इस चैनल में। ऑप्टिकल फाइबर जोड़ने के लिए यहाँ सिखाया जा रहा है, आप भी सीख सकते हैं देख करके। ये छीला जा रहा है ऑप्टिकल फाइबर को। इसे क्लीवर कहते हैं। अभी फाइबर कट होगा। हमारे इंजीनियर साहब संजय सिंह। धूप ज़्यादा है इसलिए दिख नहीं पा रहा है। यार चालू कर देगा भैया, चलेगा मुरली उठल तरफ। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइबर। अब इसे स्लिप कहते हैं। अब हीट होगा। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह हमारे चैनल पे बने रहें।